तो अभी मैं जाता हूँ वापस बॉन फायर के यहाँ पे। तो चलो मज़े लो बॉन फायर के, देखो कैसा रहता है यहाँ का बॉन फायर। टाइम स्पेंड करो, निकलो वहाँ से चलते हुए नीचे आओ। एक फ्रीडम कैफ़े है, फ्रीडम कैफ़े में खाना खाना है, वहाँ पे खाना खाओ। नहीं तो कोई भी और दूसरा कुछ कैफ़े वगैरह है, वहाँ पे जाओ, बैठो, चिल करो। मैं कॉल करूँगा, निकल जाना, सब लोग यहाँ पे पॉइंट पे मिलेंगे। ठीक है, आपको समझ गया? कुछ क्वेश्चन? मंदिर का नाम क्या है? टेम्पल का नाम क्या है? मैं फ़ोन करूँगा, टाइम है अच्छा खासा। ठीक है, टाइम है। वशिष्ठ टेम्पल। चलो। तो जैसे कि देख सकते हैं कि अभी हम जा रहे हैं वशिष्ठ टेम्पल पे, और यहाँ पे ठंड नेक्स्ट लेवल की ठंड है यहाँ पे। और मैंने मेरी हेयर स्टाइल के चक्कर में कैप भी नहीं पहनी, कैप भी मेरी गाड़ी में रह गई मेरी कैप। अभी देखते हैं, सब जा रहे हैं वशिष्ठ टेम्पल, फिर वहाँ से कुछ लंच के लिए जाएंगे, मतलब या फिर स्नैक फूड ही खाएंगे मोस्टली। फिर वहाँ से यहाँ पे वापस जहाँ पे हम उतरे वहाँ पे आना है हमें। जैसे कि आप देख सकते हो अभी मैं मंदिर के बहुत नज़दीक आ चुका हूँ, और यहाँ पे शॉपिंग के लिए बहुत अच्छी प्लेस है ये भी। पूरी एरिया शॉपिंग के लिए यही है, बहुत अच्छे अच्छे कपड़े के शॉप्स है। देखो तो अभी देखते हैं, पहले दर्शन लेते हैं, उसके बाद कुछ पसंद आया तो ले लेंगे। वैसे मैंने अभी तक तो कुछ शॉपिंग की नहीं है, फैमिली के लिए भी शॉपिंग करनी है। तो चलो फिर दर्शन के बाद मिलते हैं। अभी जैसे कि देख सकते हो अभी ये मंदिर सब स्टार्ट हो रहे हैं। ये है वो मेन टेम्पल, ब्लैक स्टोन। ये है राम मंदिर। जैसे कि आप मुझे देख सकते हैं, मैं अभी आ गया हूँ यहाँ पे कैफ़े में, और इस कैफ़े का ज़रा व्यू देखिए, व्यू। तो जैसे कि अभी देख रहे हो मैं वापस मॉल रोड में आया हूँ। अभी जो बच्ची कुछ शॉपिंग की वो करनी है मुझे, और वैसे भी हमें कल निकलना है यहाँ से, हमारा यहाँ पे लास्ट डे कल। तो अभी फटाफट से शॉपिंग कर लेते हैं। वैसे ठंड की लेवल बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, अभी मैं कैमरा भी ठीक से नहीं पकड़ पा रहा हूँ, इतनी ठंड है यहाँ पे। तो अभी और रश भी देख सकते हो आप। कल तक तो मास्क भी लगाने को बोल रहे थे, लेकिन अभी न्यू ईयर के बाद तो यहाँ पे मास्क भी कोई नहीं लगा रहा है। देख सकते हैं आप क्राउड। यहाँ पे हमें बहुत स्वीट्स के आइटम दिख रहे हैं, तो अभी मैं कुछ स्वीट्स खाने वाला हूँ। पहले तो आपको दिखाता हूँ क्या क्या है यहाँ पे। मेरे पीछे देख सकते हो आप कितने सारे आइटम्स है, और मेरा मन तो
जलेबी खाने का कर रहा है, तो अभी मैं जलेबी ऑर्डर करता हूँ, फिर खाते हैं हम जलेबी। ये हमने हॉकी ली है, बॉल अभी सब हमें- कबड्डी आपापक कोल्हापूर 545 लास्ट आपापक कोल्हापूर 545 जलेबी खा ली। लास्ट आपापक कोल्हापूर 130 150 हेलो गाइस, अभी हमारी शॉपिंग पूरी हो चुकी है। अभी हम निकल रहे हैं रूम की तरफ, क्योंकि आज हमारे होटल में बॉनफायर का कुछ तो है, तो अभी हम वहाँ पे जा रहे हैं डायरेक्ट। यहाँ पे ऑटो मिलना भी बहुत मुश्किल है और हमारी रूम यहाँ से कम 1.5 किलोमीटर पे है, तो पैदल तो आज जाने का मूड नहीं है बिल्कुल भी। तो अभी देखते हैं हमें ऑटो मिलती है क्या, फिर हम जाते हैं वहाँ पे और वहाँ पे दिखाते बॉनफायर का क्या शो चल रहा है वहाँ पे। तो चलो मिलते डायरेक्ट अभी वहाँ पे ही। तो यहाँ पे बॉनफायर हो रहा है, ये एग्जैक्ट मेरे होटल से बैक साइड में। सब लोग ऑलरेडी बैठ चुके हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं मेरे बैक साइड में, वैसे तो पूरी लो लाइट है यहाँ पे, तो कुछ दिखाई दे नहीं रहा ठीक से, फिर भी सब लोग बॉनफायर के मज़े ले रहे हैं। अभी मैं भी जा रहा हूँ वहाँ पे।